क्या आपके कानों में भी अजीब सी आवाज़ें आती हैं जब बाहर कोई साउंड ना हो? तो इसे हम टिनाइटिस बोलते हैं। नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर दिशांत छाबड़ा है। मैं आज आपको बताऊंगा कि टिनाइटिस क्या होता है, ये किस वजह से होता है और इसकी मॉडर्न टेक्नोलॉजी से किस तरह से इसका इलाज किया जाता है। टिनाइटिस एक फैंटम साउंड है। फैंटम साउंड यानी कि ऐसा साउंड जो बाहर है तो नहीं पर आपको सुनाई दे रहा है। ये साउंड किसी भी प्रकार का हो सकता है, लाइक घंटी बजना, सीटी बजना और अजीब तरह का म्यूजिक सुनाई देना। ये साउंड सच में नहीं है पर आपको सुनाई दे रहा है। ये हर 10 व्यक्ति में से एक व्यक्ति को इसमें इस तरह की प्रॉब्लम आती है और इसे हम टिनाइटिस बोलते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि ये टिनाइटिस होता क्या है और इसके 7 मुख्य कारण क्या हैं जिस वजह से हमें टिनाइटिस होता है। सबसे पहला कारण है ईयर का ब्लॉकेज होना। कान में वैक्स या मैल की वजह से अगर आपका कान लंबे टाइम से ब्लॉक है तो उसकी वजह से आपको टिनाइटिस की आवाज़ सुनाई दे सकती है। अगला जो कारण है वो है लाउड नॉइस। अचानक से बहुत तेज लाउड नॉइस होना आपके आसपास जिस वजह से आपके कान की नसें डैमेज हो जाती हैं। ये नॉइस कुछ भी हो सकता है, लाइक आप बहुत क्लोज जा रहे हैं डीजे के, इंडस्ट्रियल एरिया में जा रहे हैं, आप बहुत लाउड ट्रैफिक में डेली ट्रैवल करते हैं, उसकी वजह से टिनाइटिस स्टार्ट हो सकता है। तीसरा जो हमारा कारण है वो है एज रिलेटेड चेंजेस। ओल्ड एज यानी 60+ जब आप जाते हैं तो आपकी नसें धीरे धीरे कमजोर होने लगती हैं। उस कमजोरी की वजह से भी टिनाइटिस प्रोड्यूस हो सकता है। अगला जो हमारा मुख्य कारण है वो है कान में इन्फेक्शन होना। लंबे टाइम तक कोई भी फंगल या बैक्टीरियल का इन्फेक्शन अगर आपके कान में है और आपका कान का पर्दा फटा हुआ है तो उस कारण भी आपको टिनाइटिस स्टार्ट हो सकता है। अगला जो हमारा कारण है वो मेडिकल इश्यूज, यानी बीपी, शुगर की जो तकलीफें हैं अगर आपके साथ लंबे टाइम से हैं तो आपकी कान की नसों को, कान के खून की नालियों को डैमेज कर सकती हैं जिसकी वजह से आपको टिनाइटिस हो सकता है। कुछ मेडिसिन के भी साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो आपको टिनाइटिस प्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी कि ये बीपी और शुगर की मेडिकेशन आप लंबे टाइम से ले रहे हैं, किसी किडनी डैमेज हो रखी है आपकी और उसके लिए दवाइयाँ ले रहे हैं, या आपके हार्ट की मेडिकेशंस हैं जो आप लंबे टाइम से ले रहे हैं, उस वजह से भी ये साइड इफ़ेक्ट आ सकता है जिसे हम टिनाइटिस बोल रहे हैं। जो हमारा सबसे मुख्य कारण है वो स्ट्रेस। अगर आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, वो स्ट्रेस काम से रिलेटेड, घर से रिलेटेड कुछ भी स्ट्रेस है, तो वो स्ट्रेस भी आपके कान में ये साउंड प्रोड्यूस कर सकता है। एक और वेल नोन रीज़न आजकल स्टडीज़ में आया है वो है कि आपके सिर्फ कानों की वजह से टिनाइटिस नहीं होता है, आपके जो न्यूरल पाथवे हैं, दिमाग की नसें हैं, कई बार उसमें बदलाव की वजह से भी आपको टिनाइटिस स्टार्ट हो सकता है। अब इसका इलाज कैसे करना है? इलाज के लिए बहुत सारी थेरेपीज़ हैं। सबसे पहला जो है वो है हेयरिंग एड्स। आजकल हेयरिंग एड्स मास्कर्स के साथ आ रहे हैं। मास्कर्स क्या होते हैं? जो हेयरिंग एड है वो तो साउंड को एम्पलीफाई करेगा, मतलब जो आपको आवाज़ सुनाई दे रही है उसे साफ और ऊंचा सुनाएगा। वहीं जो मास्कर्स होंगे वो अननेसेसरी नॉइस को कैंसिल करेंगे, यानी ये जो टिनाइटिस की नॉइस है इसको कम कर देंगे। दूसरा जो हमारा तरीका है उसे बोलते हैं सीबीटी, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी। ये एक ऐसी थेरेपी है जो पेशेंट को ट्रेन करती है कि जो ये साउंड सुनाई दे रहे हैं जो सच में नहीं है उसे इग्नोर कैसे किया जाए। ये भी एक बहुत ही यूजफुल थेरेपी है। तीसरा जो हमारा तरीका है वो है, मोबाइल में आजकल बहुत सारी ऐप्स आने लगी हैं टिनाइटिस के ट्रीटमेंट के लिए। ऐप्स क्या करती हैं, आपको अलग अलग तरह की नॉइज सुनाती है, वाइट नॉइज, ओशन नॉइज और नेचुरल नॉइसेस, जो आपके टिनाइटिस के नॉइज को कैंसिल करने में आपकी हेल्प करेगी। 2-3 एक्सपेरिमेंटल ट्रीटमेंट हैं, इसमें सबसे पहले न्यूरोमॉड्यूलेटर्स, लेज़र, इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी, ये सब भी आ गई हैं जो अभी इंडिया में अवेलेबल नहीं है पर यूएस और यूके में इसकी प्रैक्टिस की जा रही है। वो भी बहुत जल्दी हमारे बीच में आ जाएंगे जिसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो ये हमारे जो तरीके हैं जिससे हम इसको ठीक कर सकते हैं टिनाइटिस को। तो आपको टिनाइटिस के साथ रहने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको टिनाइटिस की प्रॉब्लम हो रही है, जो मैंने आपको बताया, हर एक व्यक्ति को, 10 में से एक व्यक्ति को ये प्रॉब्लम है जो इसके साथ जी रहे हैं पर इसका इलाज नहीं ढूंढ पा रहे हैं, इलाज नहीं मिल रहा है। तो मैं आपको इन सब चीज़ों का इलाज बता रहा हूँ, ये बिल्कुल ट्रीटेबल है। 99% पेशेंट इन इलाजों से ठीक हो जाते हैं। तो आपको भी अगर टिनाइटिस की प्रॉब्लम है तो ये थेरेपीज़, ये इलाज आप ज़रूर अपना सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं और मुझे आशा है कि ये आपके लिए काम करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे साथ अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए drdisanchhabra.com पे आप जा सकते हैं। उस पर और भी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है जिसे आप देख सकते हैं और हमारी अपॉइंटमेंट